हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम यू ऑल टू आवर सेकेंड सेशन ऑफ आवर चैप्टर नंबर 4 दैट इज कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स. स्टूडेंट्स, इन द प्रीवियस सेशन दैट इज द फर्स्ट सेशन वी डिस्कस्ड रिगार्डिंग द डेफिनेशन ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड. वी सॉ द फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड इन वेरियस मॉलिक्यूल्स. वी सॉ रिगार्डिंग द सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, डबल कोवेलेंट बॉन्ड एंड ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड. And then we discussed regarding the allotropes of carbon. There are 3 allotropes of carbon, that is diamond, graphite and fullerene. Okay, today let us move forward towards the further topics of this chapter. Okay, our today's first topic is versatile nature of carbon. Yes students, carbon is a very important element for our chemistry section. Its nature is very versatile. Why? Let us see here. Actually, organic compounds, what are organic compounds? Organic compounds are made up of hydrogen, oxygen, carbon and few other elements. But the number of organic compounds is far bigger than inorganic compounds that do not form bonds. Organic compounds ka jo number hai, there are wide variety of organic compounds. Okay, now let us discuss regarding carbon. Carbon, we all know that it's a chemical element with symbol C and its atomic number is 6. So its configuration is 2, 4. It is a versatile element. Why it is called a versatile element? And is found in many different chemical compounds. It is found in many organic compounds. The versatile nature of carbon can be best understood with its features such as tetravalency and catenation. So these are the 2 main features of versatile nature of carbon. One is tetravalency and the other is catenation. So let us discuss regarding these 2 natures of carbon. Ye do features hai, tetravalency or catenation, inke matlab samajhte hain. Due to these 2 features, carbon is said to be a versatile element. Okay, so let us discuss regarding these 2 elements. The first versatile nature of carbon is tetravalency. What is the meaning of the word tetravalency? Students, the atomic number of carbon is 6, so its electronic configuration is 2, 4. So there are 4 electrons, valence electrons in its outermost orbit. Okay, now we all know that these 4 electrons can neither be donated nor be gained. So ionic bond nahi hota hai, covalent bond hota hai. And these 4 electrons need 4 other atoms of carbon or some other atoms for making 4 bonds. तो ये जो 4 इलेक्ट्रॉन से और 4 बॉन्ड्स बना सकते हैं ताकि इनका ऑक्टेट भी पूरा हो जाए. सो कार्बन हैज़ अ वैलेंसी ऑफ 4, सो इट इज़ कैपेबल ऑफ बॉन्डिंग विथ 4 अदर एटम्स ऑफ कार्बन और एनी अदर एटम्स. ओके, विच आर मोनोवैलेंट एलिमेंट. मोनोवैलेंट मतलब जिसकी वैलेंसी 1 हो, दैट इज कॉल्ड टेट्रावैलेंसी. वंस अगेन, टेट्रावैलेंसी मीन्स वॉट? इट इज कैपेबल ऑफ बॉन्डिंग विथ 4 अदर एटम्स ऑफ कार्बन और एटम्स ऑफ सम अदर मोनोवैलेंट एलिमेंट. जैसे कंपाउंड्स ऑफ कार्बन आर फॉर्म्ड विथ ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, सल्फर, क्लोरीन एंड मेनी अदर एलिमेंट्स, गिविंग राइज टू कंपाउंड्स विथ स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज विच डिपेंड्स ऑन द एलिमेंट्स अदर देन द कार्बन प्रेजेंट इन द मॉलिक्यूल. तो कार्बन जो है उसकी वैलेंसी 4 है, सो इट इज़ कॉल्ड टेट्रावैलेंट. तो ये 4 और बॉन्ड्स बना सकता है, सिंगल बॉन्ड्स बना सकता है दूसरे कार्बन एटम्स के साथ या कोई और एलिमेंट के साथ जिनकी वैलेंसी 1 हो. ओके स्टूडेंट्स, सो दैट इज द फर्स्ट मेन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ऑफ कार्बन, दैट इज टेट्रावैलेंसी. नाउ सेकंड इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इज कैटिनेशन. व्हाट इज कैटिनेशन? द प्रॉपर्टी ऑफ कार्बन एलिमेंट ड्यू टू विच इट्स एटम्स कैन जॉइन वन अनदर टू फॉर्म लॉन्ग कार्बन चेन्स इज कॉल्ड कैटिनेशन. एक्चुअली कैटिनेशन एक प्रॉपर्टी है जिसके कारण कोई भी एलिमेंट जो है अपने अपने एलिमेंट से कंबाइन होके, मतलब जैसे कार्बन का एग्जांपल लेते हैं तो कार्बन कार्बन जुड़ के लॉन्ग चेन कंपाउंड्स बनाते हैं. ओके, दैट इज कॉल्ड कैटिनेशन. एंड दिस कैटिनेशन प्रॉपर्टी इज वेरी रेयर, इट इज़ हाईएस्ट इन कार्बन. इसके अलावा एक दो एलिमेंट्स में भी पाए जाते हैं बट वेरी रेयरली ये पाया जाता है. ओके, सिलिकॉन में होते हैं कभी कभी. ओके, बट इट इज़ वेरी रेयर. ओनली कार्बन हैव the property of catenation to form long chains. Okay, so once again, what is catenation? Carbon has the unique ability to form bonds with other atoms of carbon, giving rise to large molecules. This property is called catenation. These compounds may have long chains of carbon
दे मे हैव अ लॉन्ग चेन ऑफ कार्बन और ब्रांचड चेन ऑफ कार्बन और इवन कार्बन अरेंज्ड इन रिंग्स. लॉन्ग चेन फॉर्म में भी हो सकते हैं, ब्रांचड फॉर्म में भी हो सकते हैं, रिंग्स के फॉर्म में भी हो सकते हैं. इन एडिशन कार्बन में भी लिंक्ड बाई सिंगल डबल और ट्रिपल बॉन्ड. इसमें सिंगल बॉन्ड भी हो सकता है, डबल बॉन्ड भी हो सकता है, ट्रिपल बॉन्ड्स भी हो सकते हैं. ओके, सो इन दिस वे कार्बन कार्बन एटम्स जॉइन टुगेदर टू फॉर्म लॉन्ग चेन्स एंड दैट इज कॉल्ड कैटिनेशन. दैट प्रॉपर्टी इज कॉल्ड कैटिनेशन. सो दीज टू प्रॉपर्टीज टेट्रावैलेंसी एंड कैटिनेशन आर द फीचर्स, यूनिक फीचर्स ऑफ कार्बन एलिमेंट. सो कार्बन इज कॉल्ड अ वर्सटाइल एलिमेंट. ओके स्टूडेंट्स, नाउ स्टूडेंट्स प्रोसीडिंग फर्दर लेट अस डिस्कस रिगार्डिंग हाइड्रोकार्बन्स. व्हाट डू यू मीन बाय हाइड्रोकार्बन्स? Hydrocarbons are the simplest organic compounds in organic chemistry. They are the simplest organic compounds and hydrocarbons are made up of only two elements, that is hydrogen and carbon. Hydrogen and carbon se bane hue elements ko hum bolte hain hydrocarbons. Okay, now the classification of hydrocarbons is done on the basis of the number of covalent bonds between carbon-carbon atom. Do carbon atom ke beech mein कितने कोवलेंट बॉन्ड्स है, सिंगल है, डबल है, ट्रिपल है, उसके हिसाब से हम लोग हाइड्रोकार्बन्स को क्लासिफाई करते हैं. सो वंस अगेन स्टूडेंट्स, व्हाट आर हाइड्रोकार्बन्स? हाइड्रोकार्बन्स आर द ऑर्गेनिक कंपाउंड्स फॉर्म्ड ऑफ व्हाट? हाइड्रोजन एंड कार्बन एलिमेंट्स. एंड द क्लासिफिकेशन ऑफ हाइड्रोकार्बन्स इज डन ऑन द बेसिस ऑफ द नंबर ऑफ कोवलेंट बॉन्ड्स प्रेजेंट बिटवीन कार्बन कार्बन एटम्स. ओके, नाउ ब्रॉडली देर आर टू टाइप्स ऑफ हाइड्रोकार्बन्स, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स. सैचुरेटेड एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स. तो पहले हम सैचुरेटेड का पूरा डिटेल में पूरा स्ट्रक्चर हम स्टडी करेंगे, उसके बारे में स्टडी करेंगे एंड देन वी विल गो फॉर अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स. ओके स्टूडेंट्स, सो आवर फर्स्ट टॉपिक इज सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स. व्हाट डू यू मीन बाय सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स? हाइड्रोकार्बन इज एन ऑर्गेनिक कंपाउंड दैट कंटेन्स ओनली एलिमेंट्स ऑफ व्हाट? हाइड्रोजन एंड कार्बन. In a saturated hydrocarbon, all the bonds are single bonds. Saturated hydrocarbon में क्या होता है? Carbon carbon के बीच में और carbon hydrogen के बीच में खाली क्या होता है? Single bonds ही होता है. So they are called saturated hydrocarbons. Saturated मतलब इसके अंदर हम और कुछ add नहीं कर सकते. It is totally filled. Okay, इसके सारे bonds satisfy हो चुके हैं. Totally filled, we cannot add anything in it. So it is a saturated hydrocarbon and all the bonds, the bond between carbon-carbon as well as the bond between carbon and hydrogen, they are all single bonds. And these saturated hydrocarbons are called alkanes. What are they called? Alkane. A-L-K-A-N-E. Alkanes, saturated hydrocarbons come alkanes bolte hain. So let us study regarding these alkanes. Okay? Now students, let us discuss regarding alkanes. Alkanes are the saturated hydrocarbons. Means there is single covalent bond between the carbon-carbon or carbon-hydrogen. Okay, what is the general formula for all the alkanes? The general formula is CnH2n+2. CnH2n+2. That is, where what is n? N is number of carbon atoms. N is what? Number of carbon atoms. So once again, what is the general formula for alkanes? CnH2n+2. N is the number of carbon atoms. So, एक एक करके अभी हम लोग एल्केन सीरीज बनाते हैं. इफ एन इक्वल टू 1, अगर हम एन की जगह 1 लगाएंगे तो इट विल बी व्हाट? C1. तो C1 दिखाने की जरूरत नहीं है, ओनली C मीन्स 1 कार्बन. ओके, अब एन की जगह 1 यहां पे लगाओ, इट इज 2 1s आर 2 एंड 2 प्लस 2. 2 प्लस 2 विल बी हाउ मच? 4. सो हाइड्रोजन विल बी 4, CH4. बाय पुटिंग एन इक्वल टू 1 हियर, एन इक्वल टू 1 हियर, तो इट विल बी ओनली 1 कार्बन. And n equal to 1 here. 2 1 the 2, 2 plus 2, 4. The formula is CH4. And CH4 is the first compound of alkane series. It is called methane. What is it called? Methane. Okay. Or methane ka structural formula kaise hoga? This is molecular formula. CH4. This is the name. And now structural formula. Open structure. Carbon. Aur iske 4 hydrogen hai. So carbon ki valency kitni hai? 4 tetravalency. तो चार हाइड्रोजन इसके चारों बाजू में लगा देते हैं बाय मेकिंग 4 कोवेलेंट बॉन्ड्स. ओके, बिकॉज़ कार्बन इज टेट्रावेलेंट, सो बाय 4 कोवेलेंट बॉन्ड्स हमने कार्बन की चारों वैलेंसी सेटिस्फाई कर ली. सो दिस इज मीथेन, CH4. नाउ इफ n इक्वल टू 2, इफ n इक्वल्स टू 2, व्हाट इज द फार्मूला? C2. n की जगह 2 लगाएंगे, सो C2
एच कितना होगा, यहाँ पे इनकी जगह टू लगाओ तो टू टू सर कितना हो गया फोर, फोर प्लस टू, फोर प्लस टू इज हाउ मच सिक्स, सो इट इज सी टू एच सिक्स एंड सी टू एच सिक्स इज वॉट इथेन, इट इज वॉट इथेन, ओके सी टू एच सिक्स इज इथेन। अब किसका फॉर्मूला बनाते हैं, इथेन का फॉर्मूला, इसमें कार्बन कितने दो, हमेशा पहले कार्बन के बनाने के, फर्स्ट यू मेक द चेन ऑफ कार्बन, ओके तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, ओके सो वी हैव ड्रॉन टू कार्बन्स एंड हाउ मेनी सिक्स हाइड्रोजन्स, तो सिक्स हाइड्रोजन्स कैसे एडजस्ट करेंगे, वी ऑल नो दैट ईच कार्बन हैज द वैलेंसी ऑफ मच फोर, हर कार्बन की वैलेंसी कितनी है फोर, तो अगर हम ये कार्बन के बारे में बात करते हैं तो इसकी एक वैलेंसी तो सैटिस्फाई हो गई, इसका एक बॉन्ड तो ये रहा यहां पे, बाकी कितने तीन बॉन्ड रह गए, इस कार्बन की बात करें तीन बॉन्ड के लिए तीन हाइड्रोजन, एक दो तीन, ओके सो फॉर दिस कार्बन इट्स फोर वैलेंसीज आर सैटिस्फाइड, ओके वन टू थ्री एंड फोर विल बी विद दिस कार्बन एटम। नाउ लेट अस डिस्कस रिगार्डिंग दिस कार्बन एटम, नाउ इस कार्बन एटम का भी एक वैलेंसी यहां पे सैटिस्फाइड है बाय द नेबरिंग कार्बन एटम, सो रिमेनिंग थ्री वैलेंसी वन टू थ्री, सो इन दिस वे यू गॉट सी टू एंड एच कितने हैं 3 प्लस 3 और 6, दिस इज इथेन, ओपन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, ओके इफ इफ n इक्वल्स टू 3, n इक्वल्स टू 3 तो यहां पे 3 लगाओ सी 3 एच कितना हो जाएगा 2 3 इज 6, 6 प्लस 2 कितना हो गया 8 एंड सी 3 एच 8 इज कॉल्ड प्रोपेन, व्हाट इज इट कॉल्ड प्रोपेन, ओके इफ n इक्वल टू 3 देन सी 3 एच 8, तो सी 3 कैसे बनाएंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल 3 कार्बन्स 1 2 3, थ्री कार्बन और बीच में सिंगल सिंगल बॉन्ड, अभी हम फर्स्ट कार्बन की बात करें वैलेंसी सैटिस्फाई करेंगे, फर्स्ट कार्बन की एक वैलेंसी सैटिस्फाइड है, यहां पे एक बॉन्ड बन गया, सो रिमेनिंग हाउ मेनी वैलेंसीज 3, थ्री बॉन्ड्स विल बी फॉर्मड बाय 3 हाइड्रोजन एटम्स, ओके तो इस कार्बन की चारों वैलेंसी सैटिस्फाई हो गई। नाउ लेट अस डिस्कस रिगार्डिंग द मिडिल कार्बन, दिस कार्बन्स टू वैलेंसीज आर ऑलरेडी सैटिस्फाइड, इसके दो बॉन्ड तो ऑलरेडी बने हुए हैं, मतलब इसकी दो वैलेंसी सैटिस्फाइड है, तो रिमेनिंग कितनी रहेगी दो, हर कार्बन की वैलेंसी कितनी है फोर, टेट्रा वैलेंट, तो इस कार्बन की दो वैलेंसी सैटिस्फाइड है, तो रिमेनिंग टू वैलेंसी आर रिमेनिंग, तो दो वैलेंसी से क्या करेंगे खाली दो हाइड्रोजन लेके आएंगे, ओके। नाउ रिगार्डिंग दिस कार्बन एटम, दिस कार्बन हैज अ वैलेंसी ऑफ मच 1, ओके एक वैलेंसी इसकी सैटिस्फाई हो गई एंड रिमेनिंग हाउ मेनी वैलेंसीज आर रिमेनिंग नाउ पेंडिंग 3 वैलेंसीज, तो तीन बॉन्ड हम लोग बना लेंगे 1 2 3, so in this way you got C3 and H count कर लो 1 2 3 4 5 6 7 8 H 8, this is your propane, methane, ethane, propane, now if n equals to 4, n equals to 4, तो C4 H कितना होगा 2 4 the 8, 8 plus 2 10, C4 H 10 is called butane, what is it called butane, और butane का structure ना 1 2 3 4, 4 carbon, ये पहला कार्बन की एक ही वैलेंसी सैटिस्फाइड है, तो बाकी के तीन के लिए तीन हाइड्रोजन, नाउ दिस कार्बन हैज टू वैलेंसी सैटिस्फाइड, तो रिमेनिंग टू वैलेंसी विद टू हाइड्रोजन, दिस कार्बन आल्सो टू वैलेंसी आर सैटिस्फाइड, फॉर रिमेनिंग टू वैलेंसी टू हाइड्रोजन, बट फॉर द लास्ट कार्बन ओनली वन वैलेंसी सैटिस्फाइड, सो 1 2 एंड 3 कार्बन हियर, सो इट इज सी फोर और एच काउंट करो 4 4 8 9 10 एच 10, this is butane, okay similarly if n equal to 5, agar n equal to 5 hoga to kya hoga C5H12 hoga, usko hum bolte hain pentane, uska structure bhi aap bana sakte hain, if n equal to 6, if n equal to 6 so it is C6H14, it is called hexane, what is it called hexane, H-E-X-A-N-E, n equal to 6 hoga to C6H14, if n equal to 7 hoga, n equal to 7 तो C7 और H कितना होगा 16, that is heptane, N equal to 8 होगा तो C8, H कितना होगा 18, that is octane, then N equal to 9, तो C9 और H कितना होगा 20, okay, 2 9 are 18 plus 2 20, तो C9, H 20, okay, that is will be nonane, और last एक हम ले लेते हैं 10 वाला में, ऐसे कितना ही बना सकते हो, N की वैल्यू जितनी लगा उतने compounds बनेंगे, उतने alkanes बनेंगे, हम 10 तक खाली नाम याद रखते हैं, तो C10 H कितना होगा 20 plus 2 22 H22, that is decane, so methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane, octane, nonane and decane,
जैसे 10 हम लोग एल्केन्स याद रखना ही है आपको, और मैंने 4 तक के स्ट्रक्चर बनाए, आपको 5, 6, 7, 8, 9, 10 के भी स्ट्रक्चर आपको बनाने के। ओके स्टूडेंट्स, आई होप यू अंडरस्टूड रिगार्डिंग एल्केन सीरीज। एल्केन सीरीज में होता क्या है, ऑल द कार्बन कंपाउंड्स विल हैव सिंगल बॉन्ड। आप देख सकते हैं हर जगह सिंगल बॉन्ड ही है। ओके, तो सिंगल कोवलेंट बॉन्ड एंड इट्स जनरल फॉर्मूला इज CnH2n+2 वेयर n इज नंबर ऑफ कार्बन एटम्स एंड यू गॉट दैट फर्स्ट 10 कार्बन एटम्स के साथ हमने किया, तो 10 हमने पहले के कंपाउंड्स के नेम्स याद किए। यू हैव टू रिमेंबर द नेम्स एंड देयर फॉर्मूला एंड द स्ट्रक्चर आल्सो यू हैव टू ड्रॉ। ओके स्टूडेंट्स, कॉपी डाउन दिस। Now students, we have seen that what you mean by saturated hydrocarbons, in which there is single covalent bond between carbon-carbon or carbon and hydrogen. Okay, and saturated hydrocarbons are also known as alkenes. Now let us discuss unsaturated hydrocarbons. So what are unsaturated hydrocarbons? The hydrocarbons in which either there is at least one double covalent bond or triple covalent bond. ऐसे कंपाउंड्स जिसके अंदर कार्बन कार्बन के बीच में, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में तो हमेशा सिंगल कोवलेंट बॉन्ड ही होगा, बट कार्बन कार्बन के बीच में कम से कम एक डबल बॉन्ड या एक ट्रिपल बॉन्ड हो, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड होता है तो उसको हम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। सो वंस अगेन, व्हाट आर अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स? द हाइड्रोकार्बन्स इन विच देयर इज एट लीस्ट वन डबल कोवलेंट बॉन्ड और वन ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड बिटवीन द कार्बन कार्बन, बिटवीन द कार्बन कार्बन, then they are called unsaturated hydrocarbons. Now unsaturated hydrocarbons are of two types. What are those? Alkenes and alkynes. Saturated में एक ही type था, alkanes. A-L-K-A-N-E-S. यहाँ पे unsaturated के दो types हैं, alkenes and alkynes. तब हम एक-एक को हम detail में पढ़ेंगे. The first one is alkenes. A-L-K-E-N-E-S. Alkenes means what? Double covalent bond between the carbon carbon. देखो C डबल बॉन्ड C, कम से कम एक डबल कोवलेंट बॉन्ड होना चाहिए। ओके, सो व्हाट आर द जनरल फॉर्मूला फॉर एल्कीन्स? द जनरल फॉर्मूला फॉर एल्कीन्स इज CnH2n। एल्केन का क्या था? CnH2n+2, यहां पे CnH2n+2 नहीं, वेयर n इज द नंबर ऑफ कार्बन एटम्स। ओके, अब हम शुरू करते हैं एल्कीन्स के अलग अलग कंपाउंड्स बनाने का। तो सबसे पहले मैंने लिखा n इक्वल टू 2, मैंने क्यों n इक्वल टू 1 नहीं लिखा? एल्केन सीरीज में तो n इक्वल टू 1 लिया था और हमको मिला था CH4, दैट इज मीथेन, सबसे पहला एल्केन सीरीज का। ओके, यहां पर हमने शुरू किया n इक्वल टू 2 से। व्हाई? बिकॉज़ फॉर फॉर्मिंग एल्कीन्स वी नीड मिनिमम 2 कार्बन एटम्स, कम से कम 2 कार्बन एटम तो चाहिए ना, जिनके बीच में डबल बॉन्ड दिखाएंगे। आपको एल्कीन सीरीज बनाना है मतलब डबल बॉन्ड दिखाना है, और अगर आपको डबल बॉन्ड दिखाना है तो कम से कम 2 कार्बन एटम तो होना ही पड़ेगा। एक कार्बन एटम से डबल बॉन्ड नहीं दिखा सकते, क्योंकि डबल बॉन्ड कार्बन कार्बन के बीच में ही बनेगा, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में नहीं बनेगा। ओके, सो वी स्टार्ट विद n इक्वल टू 2, n इक्वल टू 1 से कोई एल्कीन सीरीज का कंपाउंड नहीं होता है। सो n इक्वल टू 2, तो पुट n इक्वल टू 2, तो व्हाट विल बी योर कंपाउंड? C2H2 2's are 4, द फार्मूला इज C2H4। ओके, यहां कोई प्लस प्लस कुछ नहीं है, तो C2H2 2's are 4। तो दिस इज व्हाट हम इसका नेम्स कैसे याद रखेंगे? आपको खाली नेम याद रखने हैं एल्केन सीरीज के, एल्कीन के इजीली हो जाएंगे। एल्केन में से जो भी नाम है उसके पीछे एन हटा के इन लगा दो, एन हटा के इन। जैसे दो कार्बन से एल्केन सीरीज में क्या होता है? इथेन। दो कार्बन से एल्केन सीरीज में क्या होता है? इथेन। तो यहां पे इसका नाम हो जाएगा इथीन, इथीन, जस्ट बाय रिमूविंग एन बाय इन, रिप्लेसिंग एन को इन से रिप्लेस कर दो। तो एल्केन सीरीज में दो कार्बन वाला क्या था? इथेन था, तो यहां पे क्या बनेगा? इथीन। नाउ इथीन का फॉर्मूला कैसे बनाएंगे हम लोग? सबसे पहले दो कार्बन C2, एंड वी नो दैट इट इज एन एल्कीन सीरीज, तो कम से कम डबल बॉन्ड तो होगा ही होगा। ओके, अभी हम हाइड्रोजन कैसे सेटिस्फाई करेंगे? तो इस कार्बन की कितनी वैलेंसी सेटिस्फाई हो गई है? 2, बाय विद द हेल्प ऑफ 2 बॉन्ड्स 2 वैलेंसीज आर सेटिस्फाइड। तो कार्बन क्या होता है? टेट्रावैलेंट, मींस 4 वैलेंसी होनी चाहिए। तो इसकी 2 वैलेंसी सेटिस्फाई हो गई, तो 2 बच गए ना, और 2 हाइड्रोजन से सेटिस्फाई करेगा, ये और ये 2। सिमिलरली फॉर दिस कार्बन, ओके, इट इज व्हाट? डबल बॉन्ड ओवर हियर, तो 2 वैलेंसी सेटिस्फाइड है, रिमेनिंग 2 वैलेंसीज विद द हेल्प ऑफ सिंगल सिंगल हाइड्रोजन बॉन्ड्स। ओके, सो दिस इज द फॉर्मूला, इसको हम कैसे लिख सकते हैं? ये स्ट्रक्चरल ओपन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है, इस पर शॉर्ट में ऐसे लिख सकते हैं, CH2 डबल बॉन्ड CH2, दिस इज CH2 CH2,
फिर डबल बॉन्ड है फिर सी एच टू। आप ये नहीं सोचना कि ये जो डबल बॉन्ड है कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में, ये डबल बॉन्ड किसके बीच में, कार्बन कार्बन के बीच में, कार्बन कार्बन के बीच में, दो हाइड्रोजन तो ऊपर नीचे बने। ओके, आर यू गेटिंग? सो द फॉर्मूला इज सी एच टू डबल बॉन्ड सी एच टू, दैट इज इथेन, इथीन। ओके, इफ एन इक्वल टू थ्री, एन इक्वल टू थ्री, तो थ्री से बनाते चलो, सी थ्री एच कितना, टू थ्री का सिक्स, सी थ्री एच सिक्स, तो तीन कार्बन एटम से एल्केन सीरीज में क्या होता है, प्रोपेन, मीथेन इथेन प्रोपेन, तो प्रोपेन का यहाँ पे क्या बन जाएगा, प्रोपीन, सो इट इज प्रोपीन नाउ। ओके, प्रोपीन, आई एम गेटिंग? नाउ हाउ विल यू मेक द मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, ओपन स्ट्रक्चरल फॉर्मूला फॉर प्रोपीन, थ्री कार्बन, तो एक दो तीन, एक जगह सिंगल और एक जगह डबल ले लेते हैं। ओके, आप यहाँ पे भी डबल ले सकते थे, यहाँ पे सिंगल, हमने यहाँ पे सिंगल यहाँ पे डबल लिया, आप कोई भी तरफ कुछ भी कर सकते हो। आई हैव टेकन फर्स्ट बॉन्ड एज सिंगल एंड सेकंड एज डबल, यू कैन टेक फर्स्ट एज डबल एंड सेकंड एज सिंगल, दैट इज योर विश। ओके, अभी हम क्या करेंगे, क्योंकि ये एल्कीन सीरीज का, उसके लिए एक तो डबल बॉन्ड दिखाना था, उसके लिए हमने एक डबल बॉन्ड दिखा दिया। नाउ लेट अस गिव द हाइड्रोजन, इफ यू आर सिलेक्टिंग दिस कार्बन देन इट्स ओनली वन वैलेंसी सैटिस्फाइड, एक वैलेंसी सैटिस्फाइड है, रिमेनिंग थ्री वैलेंसीज विल बी गिवन बाय थ्री हाइड्रोजन, वन टू थ्री हाइड्रोजन। इफ वी कंसीडर एज रिगार्डिंग दिस मिडिल कार्बन, इस मिडिल कार्बन के तीन वैलेंसी सैटिस्फाइड है, दो इस तरफ से और एक इस तरफ से, वन प्लस टू थ्री वैलेंसीज आर सैटिस्फाइड, सो ओनली वन वैलेंसी इज लेफ्ट एंड दैट वन वैलेंसी कैन बी शोन विद वन हाइड्रोजन। नीचे दिखाओ या ऊपर दिखाओ तुम्हारी मर्जी है, नीचे भी दिखा सकते थे ऊपर भी दिखा सकते। Now regarding this carbon, इस कार्बन की दो ही वैलेंसी सैटिस्फाइड है, तो रिमेनिंग कितनी बाकी रहेगी, टू। We all know that carbon is tetravalent, उसकी चार वैलेंसी सैटिस्फाइड होनी चाहिए हर कार्बन की, तो यहाँ पे दो सैटिस्फाइड है, so remaining two valences with two hydrogens. So अगर आप इसको थोड़ा सा क्लोज स्ट्रक्चर में लिखेंगे तो पहले कार्बन के साथ थ्री हाइड्रोजन है, तो सी एच थ्री सिंगल बॉन्ड, यहाँ पे सिंगल बॉन्ड है, सेकेंड कार्बन के साथ एक ही हाइड्रोजन है सी एच, फिर डबल बॉन्ड, फिर थर्ड कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन, तो सी एच थ्री सी एच डबल बॉन्ड सी एच टू, दिस इज प्रोपीन। ओके, आप ऐसा चाहते तो यहाँ पे डबल होता तो यहाँ पे सिंगल हो जाता। ओके, तो उस हिसाब से कार्बन एटम्स भी चेंज हो जाते हैं, सॉरी हाइड्रोजन एटम्स। सो दिस इज एन इक्वल टू थ्री, इफ एन इक्वल टू फोर, ओके तो लेट अस गो फॉर एन इक्वल टू फोर, सी फोर एच कितना होगा, टू फोर थ्री, तो चार कार्बन एटम से क्या होता है एल्केन सीरीज में, एल्केन सीरीज मतलब ब्यूटीन, तो दिस विल बी ब्यूटीन। ओके, तो सिंपलेस्ट ब्यूटीन हम बनाते हैं। ओके, इसमें दो तीन तरीके बन सकते हैं, हम सिंपल वाला बनाते हैं, वन टू थ्री फोर कार्बन एटम, सपोज मैंने यहाँ पे डबल बॉन्ड लिया तो इनको सिंगल और इसको सिंगल रखते हैं। ओके, तो नाउ व्हाट वी विल डू, पहले ये कार्बन को सिलेक्ट करो, इसकी एक वैलेंसी हो गई, तो रिमेनिंग थ्री वैलेंसी। Now if you are selecting this carbon, its two valencies are over, तो और दो बच गए with two hydrogen. If you select this carbon, one, two, three, three valencies are satisfied, तो एक ही hydrogen रहेंगे. If you select this carbon, two bonds are satisfied, तो two are left, तो we will give two hydrogens. So it is one, two, three, four, four carbon and eight hydrogens. If you will count, it is eight hydrogen. इसको crisp में कैसे लिखेंगे? CH3 सिंगल बॉन्ड सी एच टू सिंगल बॉन्ड सी एच इसके साथ एक ही एच है फिर डबल बॉन्ड सी एच टू दिस इज ब्यूटीन। ओके इसके अंदर और भी तरीके के बन सकते हैं लेकिन फिलहाल हमने सिंपल स्ट्रक्चर ही यूज किया है। सो दिस इज एल्कीन सीरीज। अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के दो टाइप होते हैं एल्कीन एंड एल्काइन। एल्कीन में क्या होता है डबल बॉन्ड और एल्काइन में क्या होता है ट्रिपल बॉन्ड। तो अभी हम एल्काइन सीरीज करेंगे ट्रिपल बॉन्ड के साथ। ओके कॉपी डाउन दिस। So students, let us discuss regarding alkynes now. Alkynes means there will be at least one triple covalent bond between two carbon atoms. Okay, alkenes mein kya tha? At least one covalent, double covalent bond. Here at least one triple covalent bond. C, triple bond C. Carbon-carbon ke beech mein kam se kam ek triple covalent bond hoga, to usko hum alkyne series bolte hain. Unsaturated hydrocarbons ke do types, alkenes and alkynes. Alkenes we have discussed, now we are discussing alkynes. And what is the general formula of alkynes? CN H2N minus 2. Students अगर आपको याद हो तो alkanes का क्या था? Alkanes का general formula CN H2N plus 2. C
CnH12+2 एल्कीन्स का, एल्कीन्स में से क्या हो गया CnH2n+2 हट गया, मतलब दो हाइड्रोजन हट गए, फिर एल्काइन्स अभी आ गया और एल्काइन्स का हाइड्रोजन का जनरल फॉर्मूला CnH2n-2, तो और भी दो हाइड्रोजन कम हो गए, पहले इसमें से इसमें आएंगे तो दो हाइड्रोजन कम, अब इसमें से इसमें आएंगे तो और भी दो हाइड्रोजन कम, सो एल्काइन्स का जनरल फॉर्मूला है CnH2n-2 वेयर n इज नंबर ऑफ कार्बन एटम्स। तो लेट अस स्टार्ट विद n इक्वल टू 2, यहां पे भी n इक्वल टू 1 नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि वी नीड एटलीस्ट वन ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड, तो उसके लिए कम से कम दो कार्बन तो चाहिए ही चाहिए, सो वी विल स्टार्ट विद n इक्वल टू 2 और इसका भी जो नेमिंग है नॉमेनक्लेचर, नॉमेनक्लेचर मींस नेमिंग प्रोसेस एल्केन में से ही बनेगा, एल्केन के अंदर से n हटा के आयन लगा दो YNE, ओके, तो पहला अपना n इक्वल टू 2 से क्या होता है एल्केन में इथेन, तो ये बन जाएगा इथाइन, n इक्वल टू 2 तो पुट हियर 2 C2, C2 हाइड्रोजन के से आएगा 2 2s are 4, 4 minus 2, तो 4 minus 2 कितना हो गया 2, so it is C2H2 and C2H2 is known as ethyne, ethane से क्या मिला आपको ethyne, C2H2, okay, now let us do this, so two carbons are there, two carbons and triple bond between them, उनके बीच में ट्रिपल बॉन्ड, अभी हम वैलेंसी सेटिस्फाई करते हैं, तो इस कार्बन की बात करें तो इसकी तीन वैलेंसी सेटिस्फाइड, एंड कार्बन इज टेट्रा वैलेंट, मतलब चार वैलेंसी होनी चाहिए, तो तीन तो सेटिस्फाइड है तो एक वैलेंसी की कमी है, दैट यू विल शो विद वन हाइड्रोजन, सिमिलरली फॉर दिस कार्बन थ्री वैलेंसीज आर सेटिस्फाइड, थ्री बॉन्ड्स आर देयर, सो फॉर द लास्ट वैलेंसी फोर्थ वैलेंसी वन हाइड्रोजन, सो हाउ विल यू राइट CH ट्रिपल बॉन्ड CH, ये नहीं सोचना कि ये कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड, सो दिस इज इथाइन CH ट्रिपल बॉन्ड CH, देन n इक्वल टू 3, तो इफ n इक्वल टू 3 इट विल बी C3H, कितना होगा 2 3 इज 6 एंड 6 minus 2 is how much 4, 6 minus 2 is 4, तो C3H4, तो तीन कार्बन से हमारा पैरेंट कंपाउंड क्या है एल्केन वाला कंपाउंड, क्या होता है प्रोपेन, थ्री कार्बन वाला प्रोपेन, तो ये बन जाएगा प्रोपाइन, I have told you alkene क्या बन जाएगा alkyne, तो propyne, तो three carbon बनाया, carbon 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 और कोई एक जगह triple bond, तो यहाँ पे मैंने triple bond लगा दिया, अभी आप इसकी valency देते हैं, तो first carbon का एक ही bond satisfied, तो remaining three hydrogens, now if you look at the middle carbon, second carbon, very important to note, इसके चारों चार valency satisfied हुए, कैसे, यहाँ पे 1 2 3 and this is 4, the valency tetravalency of this carbon is already satisfied, 4 bonds are there, 3 plus 1 4, to isko koi bhi hydrogen nahi denge, okay, because it's all 4 valencies are satisfied, charo bond hai isme, now regarding this carbon iski teen bond satisfied hai, so one valency is left, that you will show by one hydrogen, wo ek hydrogen upar dikhao niche dikhao side mein dikhao kahin bhi dikha sakte, okay, to ye ban gaya aapka propyne, ab propyne kaise dikhayenge abhi hum log CH3 CH3 इस कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन, सिंगल बॉन्ड C, इस कार्बन के साथ कोई हाइड्रोजन नहीं है, ट्रिपल बॉन्ड CH, सो दिस इज योर प्रोपाइन, इन दिस वे यू कैन मेक ब्यूटाइन आल्सो, चार कार्बन के साथ ब्यूटाइन का फॉर्मूला क्या होगा C4H, कितना होगा 2 4 8, 8 minus 2 कितना 6, तो C4H6 दैट विल बी ब्यूटाइन, आपका ब्यूटाइन क्या होगा C4H कितना 6, फिर आप उसके हिसाब से चार कार्बन लेके फिर आप कोई भी एक जगह ट्रिपल बॉन्ड लगा के आप उसकी वैलेंसी सेटिस्फाई कर रहा, ओके स्टूडेंट्स, आई होप यू अंडरस्टूड व्हाट आर एल्केन्स एल्कीन्स एंड एल्काइन्स, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, और इनके मेन को स्ट्रक्चर्स बनाने आपको आने चाहिए, एल्केन्स के तो स्टार्टिंग के 10 बनाना है, उसके बाद एल्कीन्स और एल्काइन्स का खाली 5 5 ही बनाना तो भी चलेगा, ओके स्टूडेंट्स डू दिस।